हेलो बच्चों, क्या हाल चाल। अच्छे होंगे आई होप। तो चलिए आज का पोयम हम देखते हैं। हिंदी है जो है। चू चू करती आई चिड़िया, दाल का दाना लाई चिड़िया। चिड़िया दाल पकाएगी, बैठ मजे से खाएगी। चू चू करती आई चिड़िया, दाल का दाना लाई चिड़िया। चिड़िया दाल पकाएगी, बैठ मजे से खाएगी। चू चू करती आई चिड़िया, दाल का दाना लाई चिड़िया। चिड़िया दाल पकाएगी, बैठ मजे से खाएगी। आम फलों का है राजा, कर देता मोटा ताजा। चटनी बना लो या अचार, होता सदा ही जायकेदार। आम फलों का है राजा, कर देता मोटा ताजा। चटनी बना लो या अचार, होता सदा ही जायकादार। आम फलों का है राजा, कर देता मोटा ताजा। चटनी बना लो या अचार, होता सदा ही जायकेदार। दिवाली की रात है आई, जगमग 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 करती खूब पटाखे छूट रहे हैं। लड़ियां पट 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 करती। दिवाली की रात है आई, जगमग जगमग करती खूब पटाखे छूट रहे हैं। लड़ियां पट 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 करती। दिवाली की रात है आई, जगमग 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 करती खूब पटाखे छूट रहे हैं। लड़ियां पट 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 करती।